मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कफ सिरप पीने से गुर्दे में संक्रमण से बच्चों के मरने के मामले में मध्य प्रदेश एसआईटी ने बड़ी कार्रवाई की है। मौत के मामले में आरोपी श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स के मालिक रंगनाथन गोविंदन को हिरासत में ले लिया गया है। यही कंपनी कोल्ड्रिफ कफ सिरप जो बनाती है। तो कफ सिरप बनाने वाली कंपनी के मालिक को हिरासत में ले लिया गया है। एसआईटी की टीम ने बुधवार रात चेन्नई में दबिश दी। रंगनाथन को पकड़ लिया। एसआईटी ने कंपनी से महत्वपूर्ण दस्तावेज, दवाओं के नमूने, प्रोडक्शन रिकॉर्ड भी जब्त किए हैं। रंगनाथन पर 20,000 रुपए का इनाम था। लगातार कई दिन से वो फरार चल रहा था। गिरफ्तारी से पहले चेन्नई में रंगनाथन का 2000 वर्ग फुट का अपार्टमेंट भी सील कर दिया गया था। तमिलनाडु डायरेक्टर ऑफ ड्रग्स कंट्रोल की रिपोर्ट में सामने आया कफ सिरप नॉन फार्मास्यूटिकल ग्रेड केमिकल से तैयार किया गया। चौंकाने वाली बात यह है कि कंपनी के पास ना तो खरीदी के बिल हैं और ना ही प्रयोग किए गए केमिकल के रिकॉर्ड हैं। जांच में यह भी पता चला कि कंपनी में ना तो क्वालिटी कंट्रोल लैब है और ना ही माइक्रोबायोलॉजी लैब। ऐसे में साल 2009 में यह फैक्ट्री बंद हो गई थी, जिसे 2011 में श्रीसन फार्मा के नाम से फिर से शुरू किया गया। मध्य प्रदेश में जहरीले कफ सिरप पीने से अब तक राज्य में 22 बच्चों की मौत हो चुकी है। और अब एक बड़ी खबर आपको बता दें, श्रीसन फार्मास्यूटिकल के मालिक रंगनाथन गोविंदन की गिरफ्तारी के बाद मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव का बड़ा बयान सामने आया है। रंगनाथन गोविंदन की गिरफ्तारी के बाद बोले सीएम मोहन यादव, दोषियों को सरकार खोज कर लाएगी और कार्रवाई की जाएगी। जो गलती करेगा उस पर एक्शन होगा। दोषी कोई भी हो, हमारी सरकार उसको छोड़ेगी नहीं। जहां से मिलेगा वहां से पकड़ के लाएंगे, उसके खिलाफ कठोर कार्रवाई करेंगे। और खासकर बच्चों के लिए तो हमारे लिए मन में संवेदना भी है। कोई भी अव्यवस्था या कोई व्यवस्था में कहीं कमी पाई जाएगी, हमारी सरकार उसी प्रकार से कठोर कार्रवाई करेगी। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।